Hello dear students, today our topic is Discovering Tut. The saga continues, written by A.R. Williams. This is a story about Egyptian king Tut who died many years ago, and the saga continues. Saga means story. The story continues. What type of story continues? The story was about his death mystery. Let us see the introduction of the chapter. You can see this is King Tut. King Tut, he was just a teenager when he died. King Tut died when he was a teenager, the last heir of powerful family that had ruled Egypt and its empire for centuries. He was the last heir of powerful family. Means his forefathers were very powerful kings. They ruled over Egypt. Egypt means Misr. He was laid to rest laden with gold and eventually forgotten. He was laid to rest laden with gold. Means when he died, when he was buried, he was laden with gold and eventually forgotten. After that, nobody remembered him. Since the discovery of his tomb in 1922, the modern world has speculated about what happened to him. Tomb means Kabr. Since the discovery of his tomb in 1922, the modern world has speculated. Speculated means make guess about what happened to him, with murder being the most extreme possibility. They were thinking that he didn't die, it might be murder. Now, leaving his tomb for the first time in almost 80 years, Tut has undergone a CT scan that offers new clues about his life and death. Now, further, more researches were done. Leaving the tomb for the first time in almost 80 years, Tut was undergone CT scan. Nowadays, CT scan facility is there. CT scan was also done to know how he died and provides precise data for an accurate forensic reconstruction of the boyish pharaoh. Actually, he was called pharaoh. Egyptian kings were called pharaoh. कि हाउ दैट बॉय डाइड. तो दिस इन्वेस्टिगेशन, दिस एक्सपेरिमेंट्स वर नेसेसरी टू प्रोवाइड एन एक्यूरेट फोरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन. फोरेंसिक मीन्स रिलेटेड टू साइंस एंड रिकंस्ट्रक्शन मीन्स इन्वेस्टिगेशन, मीन्स वैज्ञानिक जांच पड़ताल के लिए. दिस इज द मीनिंग ऑफ फोरेंसिक रिकंस्ट्रक्शन. वैज्ञानिक जांच पड़ताल करेक्टली हो जाए, एक्यूरेटली हो जाए. दैट्स वाई दीज एक्सपेरिमेंट्स, दीज टेस्ट वर डन. सिटी स्कैन, आफ्टर दैट सो मैनी और मैनी अदर स्कैन्स विल बी देयर. सो वी विल रीड इन दिस स्टोरी कि हाउ दिस किंग टुट डाइड, देन वट हु वर द पर्सन्स हु ट्राई टू नो द रीजन ऑफ दिस किंग टुट. लेट अस प्रोसीड फर्दर टूवर्ड्स अ चैप्टर. An angry wind stirred up ghostly dust devils as King Tut was taken from his resting place in the ancient Egyptian cemetery known as the Valley of the Kings. When the mummy, the coffin box, was taken out from the earth, so angry wind stirred up. There was a lot of dust. Angry wind stirred up ghostly dust. As King Tut was taken from his resting place. What was the resting place? From the ground. He was buried, dafnaya hua tha, in the ancient Egyptian cemetery. Cemetery kya hota hai? Shamshan ghat jise bolte hain, kabristan bolte hain. Dark bellied clouds had scudded across the desert sky all day and now were veiling the stars in casket gray. Dark belly cloud. पूरा दिन जो है बादल मंडराए रहे. एंड नाउ वर वेलिंग द स्टार्स, और वो जो मिट्टी धुंध है,
दैट आर वेलिंग, वेलिंग मतलब कवरिंग, कवरिंग द स्टार इन द कास्केट ग्रे, ग्रे ब्राउन कलर की जो चादर है जैसे स्टार्स के ऊपर ढक दियो किसी ने. मीन्स द वेदर वॉज फुल ऑफ डस्ट एंड क्लाउड्स. इट वॉज 6 PM ऑन जनवरी 2005. द वर्ल्ड मोस्ट फेमस मम्मी ग्लाइडेड हेड फर्स्ट इन टू ए सिटी स्कैनर इन 2005 6 PM शाम के 6 बजे. वर्ल्ड मोस्ट फेमस मम्मी, मम्मी किसकी थी, वो कफिन बॉक्स किसका था, किंग टूट का, सिटी स्कैनर में डाला गया. ब्रॉट हेयर टू प्रॉब द लिंगरिंग मेडिकल मिस्ट्रीज ऑफ दिस लिटल अंडरस्टूड यंग रूलर हु डाइड मोर देन 3300 ईयर्स एगो. व्हाई दिस सिटी स्कैन वॉज डन, टू नो द लिंगरिंग मेडिकल मिस्ट्रीज. लिंगरिंग मेडिकल मिस्ट्रीज मीन्स, लिंगरिंग मीन्स पेंडिंग, द रिसर्चेज विच वर पेंडिंग. मिस्ट्रीज, मिस्ट्रीज मीन्स दे रहस्य है, ऐसे सीक्रेट्स इनका अभी पता नहीं चल पाया कि हाउ किंग डाइड. तो उसको जो लिंगरिंग पेंडिंग है जो मिस्ट्रीज, उसको सॉल्व करने के लिए सिटी स्कैन किया जा रहा है. हु डाइड मोर देन 3300 ईयर्स एगो, 3300 साल पहले जो किंग मर गया उसकी जांच पड़ताल करने के लिए. ऑल आफ्टरनून, यस, ऑल आफ्टरनून द यूजुअल लाइन ऑफ टूरिस्ट फ्रॉम अराउंड द वर्ल्ड हैड डिसेंडेड इनटू द क्रैम्प्ड रॉक आउट टूम सम 26 फीट अंडरग्राउंड टू पे देयर रिस्पेक्ट्स. ही वॉज वेरी रिस्पेक्टफुल पर्सन, सो सो मैनी टूरिस्ट केम देयर टू शो देयर रिस्पेक्ट टूवर्ड्स हिम. They gazed at the murals on the walls of the burial chamber and peered at its gilded face. Gaze मतलब होता है देखना. They gazed at the murals on the walls. तो walls के ऊपर जो murals लिखे हुए थे, they were watching on the burial chamber. Burial chamber के जो burial chamber जिस box में से दफनाया गया था. And peered at its gilded face, the most striking feature of his mummy shaped outer coffin lid. कफन लिड के ऊपर जैसे गिल्डेड फेस है, जो गोल्डन फेस है, उसको वो देख रहे थे. सम विजिटर्स रेड फ्रॉम गाइड बुक्स इन अ विस्पर, कुछ जो विजिटर्स हैं विस्पर मतलब धीरे धीरे बोल रहे थे. अदर्स स्टूड साइलेंटली, कुछ लोग चुप खड़े हुए थे. परहैप्स पॉन्डरिंग टुड्स अनटाइमली डेथ इन हिज लेट टीन्स, शायद मुझे उसकी टीन एज में मौत होगी उसके बारे में विचार कर रहे थे, सोच रहे थे. पॉन्डरिंग मतलब सोचना. और वंडरिंग विद ए शिवर इफ द फ्राउज कर्स, डेथ और मिसफॉर्चून फॉलिंग अपॉन दोज हु डिस्टर्ब हिम वॉज रियली ट्रू. और वंडरिंग विद शिवर, शिवर मतलब कांपते हुए सोच रहे थे. इफ़ द फ्राउज कर्स, क्या जो फ्राउ थे जिनका ये आगे डिसेंडेंट है, डेथ और मिसफॉर्चून फॉलिंग अपॉन दोज हु डिस्टर्ब हिम, क्या डेथ और मिसफॉर्चून उनके ऊपर हो रही है जिन्होंने उनको डिस्टर्ब किया, वॉज रियली ट्रू, क्या ये सही है. नेक्स्ट इज नाउ वी आर विलियम्स टेल दैट अबाउट द रिसर्च डन बाय कार्टर. द मम्मी इज इन वेरी बैड कंडीशन बिकॉज ऑफ व्हाट कार्टर डिड इन द 1920s. ये 2005 की बात चल रही थी, सिटी स्कैन करना था. लेकिन ए आर विलियम्स अब बैक चलेगा. वो कहते हैं कि इसको, इसके ऊपर रिसर्च कार्टर ने भी की थी 1920 के अंदर. सेड जाही हवास, जाही हवास क्या कहते हैं, सेक्रेटरी जनरल ऑफ इजिप्ट सुप्रीम काउंसिल ऑफ एंटीक्विटीज, एज ही लीन्ड ओवर द बॉडी फॉर ए लॉन्ग फर्स्ट लुक. जब बॉक्स में से उस बॉडी को निकाला गया और झुक कर उसने देखा, लीन का मतलब झुकना, जाही हवा सेट दैट द मम्मी इज इन वेरी बैड कंडीशन, ये जो मम्मी है बहुत ही बुरी कंडीशन में है. क्यों कंडीशन में है, व्हाट कार्टर डिड इन 19, कि कार्टर ने 1920 में इस मम्मी के साथ जो कुछ किया उससे इसकी कंडीशन ख़राब हो गई है. अब कार्टर कौन है, कार्टर हार्वर्ड कार्टर दैट इज वॉज द ब्रिटिश आर्कियोलॉजिस्ट, पुरातत्वविद है, who in 1922 discovered Tut's tomb after years of futile searching, जिसने
टुट की टोम को जो है कब्र को जो है वो ढूंढ निकाला था आफ्टर फुटाइल सर्चिंग. फुटाइल मतलब अनसक्सेसफुल सर्चिंग. इट्स कंटेंट्स दो हॉस्टली रैनसैक्ड इन एंटीक्विटी. इसके जो कंटेंट्स थे हेस्टली जो है फास्टली रैनसैक्ड इन एंटीक्विटी. रैनसैक का मतलब लूट लेना धोखे से. वो सब सरप्राइजिंगली कंप्लीट. इसके जो कंटेंट थे जो अंदर सामान था वो बिल्कुल कंप्लीट था. दे रिमेन द रिचेस्ट रॉयल कलेक्शन एवर फाउंड. आई टोल्ड यू टुट की जो बॉडी जब दफनाई गई तो उसके साथ काफ़ी लग्जरियस सामान गोल्ड लेडन विद गोल्ड वो सारा सामान उसके अंदर था. एंड हैव बिकम पार्ट ऑफ द फ्राउज लीजेंड. फ्राउज लीजेंड क्या होता है? दंत कथा जिसको बोलते हैं. जो लोग पीपल स्टोरी टोल्ड बाय द पीपल दंत कथा. स्टनिंग आर्टिफैक्ट्स इन गोल्ड देयर इटर्नल ब्रिलियंस मीन टू गारंटी रिसरेक्शन. स्टनिंग हैरान कर देने वाले आर्टिफैक्ट्स इन गोल्ड गोल्ड की ज्वेलरीज थी. देयर इटर्नल ब्रिलियंस मीन टू गारंटी जो उसकी ब्रिलियंट शाइनिंग है दैट मीन टू गारंटी रिसरेक्शन. रिसरेक्शन का मीनिंग होता है पुनर्जीवन कि ये दोबारा जीवित होगा. कॉज दिस सेंसेशन एट द टाइम ऑफ द डिस्कवरी एंड स्टिल गेट द मोस्ट अटेंशन. कि जब डिस्कवर किया गया टुट की टूम को तो देखा कि उसके अंदर काफ़ी गोल्ड है. इतना गोल्ड उसके अंदर ही वॉज लडन विद गोल्ड. उससे एक सेंसेशन पैदा हो गई एंड स्टिल गेट द मोस्ट अटेंशन. आज भी लोग काफ़ी अट्रैक्ट हैं इसके प्रति. बट टुट वॉज ऑल्सो बरीड विद एवरीडे थिंग्स ही हैड वुड वॉन्ट इन द आफ्टर लाइफ. गोल्ड के साथ साथ काफ़ी ऐसी चीज़ें भी थी जब वो दफनाया गया तो उसके साथ ही दफनाई गई. कौन कौन सी थी? बोर्ड गेम्स, ए ब्रॉन्ज रेजर, लाइनन अंडरगारमेंट्स, केसेस ऑफ फूड एंड वाइन. ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं उसके साथ दफनाई गई. नेक्स्ट इज आफ्टर मंथ्स ऑफ केयरफुली रिकॉर्डिंग द फराउज फ्यूनरी ट्रेजर्स. फ्यूनरी ट्रेजर होता है जब उसे दफनाया गया अंतिम संस्कार किया गया वो खजाना देखने के बाद कार्टर बिगिन. या हम क्या कार्टर के बारे पढ़ रहे हैं 1920 में. कार्टर बिगिन इन्वेस्टिगेटिंग हिज थ्री नेस्टेड कफन्स. जो थ्री नेस्टेड कफन्स थे उसके बारे में वो चेक करने लगा. ओपनिंग द फर्स्ट ही फाउंड ए श्राउड अडॉर्न्ड विद गार्लैंड्स ऑफ विलो एंड ऑलिव लीव्स. पहला जो उसने कफिन खोला तो उसमें क्या है? फाउंड श्राउड. श्राउड क्या होता है? कफिन होता है. अडॉर्न्ड विद द गार्लैंड्स तो उसके ऊपर ऐसी कफन चादर थी तो अडॉर्न डेकोरेटेड थी जिससे गार्लैंड्स ऑफ विलो एंड ऑलिव लीव्स वाइल्ड सेलरी लोटस पेटल्स लोटस के पत्ते एंड कॉर्न फ्लावर्स. द फेडेड एविडेंस ऑफ बरियल इन मार्च और अप्रैल. तो जिससे क्या सिद्ध होता है कि ये जो पत्ते जो हैं विलो ओलिव लीव्स कॉर्न फ्लावर्स लोटस पेटल्स मतलब ही वॉज बरीड इन मार्च और अप्रैल. शायद वो मार्च और अप्रैल में दफनाया गया. ये उसके एविडेंस थे सबूत थे. व्हेन ही फाइनली रीच द मम्मी एक दो कफन और उतारने के बाद जब वो पहुंचा मम्मी की तक देन ही रैन इनटू ट्रबल. तब मुसीबत में पड़ गया. कौन? कार्टर. द रिचुअल रेसिन्स हैड हार्डन. जो रिचुअल रेसिन्स था लिक्विड जो दफनाया गया साथ में डाला गया था हैड हार्डन. वो लिक्विड जो है वो हार्ड हो गया था. सीमेंटिंग टुट टू द बॉटम ऑफ ए सॉलिड गोल्ड कफन. सीमेंटिंग का मतलब जिसे सीमेंट के साथ चिपक जाता है तो सीमेंटिंग मतलब उसकी जो गोल्ड कफन है उसकी जो बॉडी है वो चिपक गई थी बिल्कुल हार्ड हो गई थी. नो अमाउंट ऑफ लेजिटिमेट फोर्स कुड मूव देम. जितना मर्जी फोर्स लगाया नो अमाउंट ऑफ लेजिटिमेट फोर्स कुड मूव देम. वो हिल नहीं पाई उसकी बॉडी. तो कार्टर रोट लेटर व्हाट वाज टू बी डन. अब क्या कर सकता था क्योंकि उसकी बॉडी तो हिल नहीं रही थी. फिर उन्होंने सोचा कि द सन कैन बीट डाउन लाइक ए हैमर दिस फार साउथ इन इजिप्ट. कि साउथ के अंदर इतनी दूर जो है सन कैन बीट. सन इज द हैविंग पावर टू मेल्ट इट. एंड कार्टर ट्राई टू यूज इट टू लूजन द रेसिंस. इसकी बॉडी को अगर धूप में रख दिया जाए तो ये रेसिंस जो है वो लूज़ हो जाएगा.
तो उन्होंने क्या किया, फॉर सेवरल आवर्स, कुछ घंटों तक, ये इसका मैप है जहाँ पर ये आप देख सकते हैं बुक में, तो कुछ घंटों तक ही सेट द ममी आउटसाइड इन ब्लेजिंग सनशाइन दैट हीटेड इट टू 149 degrees Fahrenheit। तो कार्टर ने क्या किया, उसकी जो मम्मी को जो है ब्लेजिंग तड़कती धूप में जो है रखा 149 degrees Fahrenheit तक, टेम्परेचर इतना हाई था, नथिंग बज्ड, कुछ भी नहीं सरका, बज्ड का मतलब थोड़ा सा भी बॉडी उसकी नहीं सरकी इतनी तेज़ धूप में रखने के बाद भी टुटकी। ही रिपोर्टेड विद साइंटिफिक डिटैचमेंट दैट द कंसोलिडेटेड मटेरियल हैड टू बी चिज़ल्ड अवे फ्रॉम बीनीथ द लिम्ब्स एंड ट्रंक बिफोर इट वॉज पॉसिबल टू रेज द किंग्स रिमेन्स। ताकि जो कंसोलिडेटेड मटेरियल, जो मटेरियल जुड़ चुका है साथ में रेसेंस, उसको चाइजल्ड अवे, चाइजल्ड अवे का मतलब होता है छेनी, कि छेनी मार के, जैसे तो हथौड़ा होता है कि जो छेनी मार के जो है उसको उतारना पड़ेगा, हथौड़े से स्ट्राइक करनी पड़ेगी, तब जाके उसकी बॉडी वहाँ से हिलेगी। इन हिज डिफेंस कार्टर रियली हैड लिटल चॉइस, इफ ही हैड नॉट कट द मम्मी फ्री थीव्स मोस्ट सर्टेनली वुड हैव सर्कमवेंटेड द गार्ड्स एंड रिप्ड इट अपार्ट टू रिमूव द गोल्ड। अब कार्टर के पास इसके और कोई चॉइस नहीं थी उसकी बॉडी को छेनी से छिलने के बजाय, और अगर कोई मम्मी को रेसिन से फ्री ना करता तो वहाँ के जो चोर थे दे वुड हैव सर्कमवेंटेड द गार्ड। सर्कमवेंटेड का मतलब होता है चीटिंग, डिसीव, धोखा देना, तो वो धोखा दे देते गार्ड्स को एंड रिप्ड इट अपार्ट टू रिमूव द गोल्ड, और इसकी बॉडी को उठा के ले जाते ताकि टूट के जब गोल्ड लगा हुआ गोल्ड को उतार सके। इन टूट्स टाइम द रॉयल्स वर फेबुलसली वेल्दी। अब टूट के टाइम की बात कर रहा है कि जो टूट के टाइम रॉयल्स थे फेबुलसली वेल्दी, वो बहुत ही अमीर थे, एंड दे थॉट और होप्ड दे कुड टेक द रिचेज विद देम। उनका सो मानना ये था कि जो अपनी रिचेज हैं, पैसा धन दौलत है, वो अपने साथ ले जा सकते थे। फॉर हिज जर्नी टू द ग्रेट बियॉन्ड किंग टूट वॉज लेविस्ट विद ग्लिटरिंग गुड्स। किंग टूट जो है लेविस्ट विद ग्लिटरिंग गुड्स, बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें साथ में थी, प्रेशियस कॉलर्स, इनलेड नेकलेसेस, ब्रेसलेट्स, रिंग्स, एमुलेट्स, ए सेरेमोनियल एप्रन, सैंडल, शीथ्स फॉर हिज फिंगर्स, शीथ क्या होती है, म्यान होती है, शीथ्स फॉर हिज फिंगर एंड टोज, मतलब इतना सामान उसके साथ जब दफनाया गया तो ये सारा सामान उसके साथ था। एंड नाउ आइकॉनिक इनर कफिन एंड मास्क ऑल ऑफ प्योर गोल्ड। उसका जो मास्क जो है, कफन जो है, दैट वॉज ऑफ प्योर गोल्ड। टू सेपरेट टूट फ्रॉम हिज अडोर्नमेंट्स कार्टर्स मैन रिमूव्ड द मम्मीज हेड। तो उसको अडोर्नमेंट, जो भी सामान था, इससे अलग करने के लिए कार्टर के जो आदमी थे उन्होंने मम्मी का हेड जो है वो अलग कर दिया। एंड सेवर्ड नियरली एवरी मेजर ज्वाइंट, और जितने मेजर ज्वाइंट थे उनको अलग अलग कर दिया। वंस दे हैड फिनिश्ड दे रीअसेंबल द रिमेन्स ऑन ए लेयर ऑफ सैंड इन ए वुडन बॉक्स विद पैडिंग दैट कंसील्ड द डैमेज द बेड वेयर टू नाउ रेस्ट। अब सारी बॉडी पार्ट अलग अलग करने के बाद फिर से उन्होंने रीज्वाइंट कर दिया, रीअसेंबल किया सारे बॉडी पार्ट्स को ऑन द लेयर ऑफ ए सैंड इन वुडन बॉक्स, अब लकड़ के बॉक्स में उसको, विद पैडिंग दैट कंसील्ड द डैमेज द बेड वेयर टू नाउ रेस्ट। नाउ ही वॉज देयर। नेक्स्ट इज archaeology has changed substantially in the intervening decades. Decades क्या होता है, दशक बोलते हैं, 10 साल, इतने में archaeology है काफ़ी change हो चुकी थी कई दशकों में। focusing less on treasures, खजाने के ऊपर जो है वो कम ध्यान देती थी, and more on the fascinating details of life and intriguing mysteries of death. archaeology का attention कहाँ रहता था, fascinating details of life के बारे में and intriguing mysteries of मौत के रहस्यों के बारे में ज़्यादा फोकस था। इट ऑल्सो यूजेज मोर सोफिस्टिकेटेड टूल्स इंक्लूडिंग मेडिकल टेक्नोलॉजी, और आर्कियोलॉजी जो है इट वॉज़ यूजिंग सोफिस्टिकेटेड टूल्स,
सोफिस्टिकेटेड टूल्स क्या होते हैं, मॉडर्न टेक्निक्स इक्विप्ड विद मॉडर्न टेक्निक्स इंक्लूडिंग मेडिकल टेक्नोलॉजी। आर्कियोलॉजी ने सोफिस्टिकेटेड टूल्स के साथ साथ मेडिकल टेक्नोलॉजी को भी साथ में लिया जांच पड़ताल करने के लिए। इन 1968 मोर देन 40 ईयर्स आफ्टर कार्टर्स डिस्कवरी, 1968 में 40 साल के बाद, मोर देन 40 ईयर्स आफ्टर कार्टर्स डिस्कवरी, तो आपने पढ़ा कि जो कार्टर ने डिस्कवरीज कब स्टार्ट की थी, 1928 के अंदर, और 40 साल बाद 1968, एन एनाटॉमी प्रोफेसर एक्सरेड द ममी एंड रिवील्ड स्टार्टलिंग फैक्ट। एक एनाटॉमी ऑफिस प्रोफेसर था साइंस रिलेटेड, उसने एक्सरे किया मम्मी का फिर से एक बार, तो 1928 में किसने किया, हावर्ड कार्टर ने। अब कौन कर रहा है, एनाटॉमी प्रोफेसर। उसने एक स्टार्टलिंग इफेक्ट, हैरान कर देने वाला फैक्ट बताया। क्या बताया कि बीनीथ द रेसिंस दैट केक हिज चेस्ट हिज ब्रेस्ट बोन एंड फ्रंट रिब्स आर मिसिंग। देखो आर्कियोलॉजी में डेवलपमेंट हुआ तो काफ़ी स्पेसिफिकेटेड टूल्स आ गई, एक्सरे मशीन्स आ गई, तो जब एक्सरे किया गया तो उसने ये बताया कि जो रेसिंस के नीचे या केक्स हिज चेस्ट, यहाँ पर उसकी चेस्ट है, हिज ब्रेस्ट बोन एंड फ्रंट रिब्स आर मिसिंग, उसकी जो ब्रेस्ट बोन है और उसकी जो रिब्स हैं वो मिसिंग है, टूट की जो हड्डियाँ हैं वो वहाँ से कुछ एक मिसिंग हैं। टुडे डायग्नोस्टिक इमेजिंग कैन बी डन विद कंप्यूटेड टोमोग्राफी। तो ऑथर सेज दैट आजकल की जो डायग्नोस्टिक है, जांच पड़ताल है, विद कंप्यूटेड कंप्यूटराइज्ड टोमोग्राफी के साथ की जा सकती है, और सिटी बाय विच हंड्रेड्स ऑफ एक्सरेज इन ए क्रॉस सेक्शन आर पुट टुगेदर लाइक स्लाइसेस ऑफ ब्रेड टू क्रिएट ए थ्री डायमेंशनल वर्चुअल बॉडी। उससे क्या होता है कि जो हंड्रेड्स ऑफ एक्सरेज, बॉडी के हंड्रेड्स सैकड़ों एक्सरे जो हैं क्रॉस सेक्शन में पुट टुगेदर इकट्ठे लगा दिए जाते हैं लाइक स्लाइस ऑफ ब्रेड, जिससे क्या होता है थ्री डायमेंशनल वर्चुअल बॉडी बन जाती है। व्हाट मोर वुड ए सिटी स्कैन रिवील ऑफ टूट देन द एक्सरे। अब जब सिटी स्कैन किया गया, एक्सरे भी किया गया, एक्सरे में तो ये पता चला कि ये मिसिंग है, सिटी स्कैन में क्या रिवील हुआ, एंड कुड इट आंसर टू ऑफ द बिगेस्ट क्वेश्चंस स्टिल लिंगरिंग अबाउट। क्या ये दोनों जो हैं, कुड इट आंसर टू ऑफ द बिगेस्ट क्वेश्चन, दो क्वेश्चनों का जवाब दे सकते थे स्विच स्टिल लिंगरिंग, जो अभी भी पेंडिंग थे, कौन कौन से क्वेश्चन थे, हाउ डिड ही डाई, मैंने पहले बताया कि ये पूरा चैप्टर है एक जांच पड़ताल के बारे में कि किंग टूट कैसे मरा, हाउ ही डाइड एंड हाउ ओल्ड वॉज ही एट द टाइम ऑफ हिज डेथ, और कितनी उम्र का था जब वो मरा। नेक्स्ट इज किंग टूट्स डिमाइस। डिमाइस क्या होता है, डेथ। किंग टूट्स डिमाइस वॉज ए बिग इवेंट इवन बाय रॉयल स्टैंडर्ड्स, एक बहुत बड़ी घटना थी अगर रॉयल स्टैंडर्ड के हिसाब से देखा जाए। ही वॉज द लास्ट ऑफ हिज फैमिलीज लाइन, अपनी फैमिली का जो लास्ट मेंबर था, एंड हिज फ्यूनरल वॉज द डेथ रैटल ऑफ डायनेसिटी, और इसकी जो फ्यूनरल है, अंतिम संस्कार जो है, वॉज द डेथ रैटल ऑफ डायनेसिटी, वो जो है पूरा एक रैटल था, साउंड था इसका डायनेसिटी का, उसकी जो वंश का जो है वो अंत हो गया था। बट द पार्टिकुलर्स ऑफ हिज पासिंग अवे एंड इट्स आफ्टर मैथ आर अनक्लियर, यानी कि किस तरीके से वो गया मरा, एंड इट्स आफ्टर मैथ, उसके बाद क्या हुआ आर अनक्लियर, वो अभी तक क्लियर नहीं है। नाउ ए आर विलियम्स ऑथर ऑफ द चैप्टर, He will tell us about the history of King Tut. किसके जो फादर फोर फादर कौन थे, ये किन का बेटा था, let us see कि who was King Tut, King Tut कौन था। Yes, Amenhotep III, Tut's father or grandfather, was a powerful pharaoh who ruled for almost 4 decades at the height of the 18th dynasty's golden age.
कहते कि जी एमन होटप थर्ड जो है टूटका शायद फादर और ग्रैंड पर, या तो उसके पापा या फिर उसके दादा, वो पावरफुल फराओ थे जिन्होंने 4 दशकों तक राज किया एट द हाइट ऑफ द 18th डायनेस्टीज गोल्डन एज। 18वीं जो वंश था गोल्डन एज में उन्होंने राज किया। देन एमन होटप सन, उसका जो बेटा था आगे, दिस वन सक्सीडेड हिम, सक्सीडेड मतलब उत्तराधिकारी बना, एंड इनिशिएटेड वन ऑफ द स्ट्रेंजेस्ट पीरियड्स इन द हिस्ट्री ऑफ, और ऐसा पीरियड उसने स्टार्ट किया इज द हिस्ट्री ऑफ एंशियंट इजिप्ट, वो भी काफ़ी सक्सेसफुल किंग रहा। द न्यू फ्राओ प्रमोटेड द वर्शिप ऑफ द एटन, द सन डिस्क, चेंज हिज नेम टू एक्नेथन और सर्वेंट ऑफ द एटन। कि जो न्यू फ्राओ था एमन थाटप फोर्थ, उसने क्या किया, सूरज की पूजा, वर्शिप ऑफ द एटन, एटन सन डिस्क की पूजा स्टार्ट कर दी, और अपना नाम जो है एमन थाटप फोर्थ से क्या रख लिया, एक्नेथन रख दिया। क्या रख दिया, एक्नेथन। एक्नेथन का मीनिंग होता है सर्वेंट ऑफ द एटन। एंड मूव्ड द रिलीजियस कैपिटल फ्रॉम द ओल्ड सिटी ऑफ थीबस टू न्यू सिटी ऑफ एक्नेथन नॉन एज अमारना, और अपनी जो राजधानी थी उसको थीबस से उठाकर कहाँ शिफ्ट कर दिया, एक्नेथन में, जिसको किस नाम से जाना जाता है, अमरना के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट इज, और क्या किया उसने, ये अमनहटम फोर्थ की बात चल रही है। ही फर्दर शॉक द कंट्री बाय अटैकिंग अमन ए मेजर गॉड, उसके बाद सारी कंट्री को उसने शॉक कर दिया बाय अटैकिंग अमन। अमन कौन है, अमन कौन है, ए मेजर गॉड। उस गॉड पे कैसे अटैक किया, Smashing his images and closing his temples. उस एमन गॉड के जो हैं उसने images, तो जितनी मूर्तियाँ थी वो तोड़ दी, उसके मंदिर बंद कर दिए। It must have been a horrific time, said Ray Johnson. Ray Johnson कहता है, who is Ray Johnson, director of the University of Chicago's Research Center in Luxor, the site of ancient Thebes. वो कहते हैं कि इट मस्ट हैव बीन ए हॉरिफिक टाइम, ये बहुत ही भयानक समय था जब एक भगवान की मूर्तियों को तोड़ा जा रहा था, उसके मंदिरों को बंद किया जा रहा था। द फैमिली दैट हैड रूल्ड फोर सेंचुरीज वॉज कमिंग टू एन एंड, एंड देन एक्नेथन वेंट लिटिल वैकी। द फैमिली, वो परिवार जिसने कई सालों से राज किया, was coming to an end, उसका एंड होने जा रहा था। एंड देन एक्नेथन वेंट ए लिटिल वैकी, लिटिल वैकी मीन्स पागल हो गया था थोड़ा सा। आफ्टर एक्नेथन्स डेथ ए मिस्टीरियस रूलर नेम्ड समनेक हकरे अपीयर्ड ब्रीफली एंड एग्जिटेड विद हार्डली ए ट्रेस। उसकी डेथ के बाद उसका आगे जो रूलर है, मिस्टीरियस रूलर समनेक हकरे, ये आप नाम सीक्वेंस में याद रखना, एक इसकी एक सीक्वेंस बनानी है पूरे परिवार की, कौन कौन आगे इसका आया था, फैमिली ट्री आप बनाएंगे। तो वो आया एंड एग्जिटेड विद हार्डली ट्रेस, शायद ही उसका कोई निशान, कोई ऐसा कोई उसने काम किया जिसके लिए उसे याद किया जाए। फिर आती है बारी, एंड देन अ वेरी यंग टुटनखैतन टुक द थ्रोन, बिल्कुल छोटा यंग टुटनखैतन टुक द थ्रोन, वो सिंहासन पे बैठा, किंग टुट, ये था किंग टुट एज ही इज वाइडली नोन टुडे। द बॉय किंग सून चेंज हिज नेम टू टुटनखामून, उसने अपना नाम जो है क्या बदल लिया, टुटनखामून बदल लिया। अमून मतलब वही अमून जिसकी इमेजेस जो हैं तोड़ी गई थी, एमन गॉड जिसके मंदिर बंद करवाए गए थे, तो उसने अपना टुटनखैतन नाम छोड़कर जो है एटन नाम छोड़ के कौन सा नाम रख लिया, टुटनखामून, लिविंग इमेज ऑफ अमून, इतनी जागती तस्वीर अमून की, इसका मतलब ये होता है, मतलब इसके जो पूर्वज थे, फोर फादर्स थे, उन्होंने जो है एमन गॉड एमन की
इमेजेस तोड़ी थी और मंदिर बंद करवाए थे, लेकिन उन्हीं के वंशज ने आगे किंग टुट ने उस गॉड को अपनाया और अपना नाम भी उसी गॉड के ऊपर रख लिया। एंड ओवरसॉ ए रीस्टोरेशन ऑफ ओल्ड वेज, जिस तरीके से पुराने दिनों में था उसको रीस्टोर किया, वही पूजा स्टार्ट की। ही रैन फॉर अबाउट 9 ईयर्स, 9 सालों तक वो रहा एंड देन डाइड अनएक्सपेक्टेडली, और अचानक जो है वो मर गया। Regardless of his fame and the speculations about his fate, Tut is one mummy among many in Egypt. अगर हम उसकी फेम को देखें और स्पेकुलेशन अबाउट हिज फेट, उसके भाग्य के बारे में कैसे लगाएं, टूट इज़ वन मम्मी, टूट ही ऐसी एक मम्मी है अमंग मैनी इन इजिप्ट, इतने किंग जो हैं मरे हैं उनकी मम्मीज में से टूट की जो मम्मी एक ऐसी है, हाउ मैनी नो वन नोज, कितने मम्मीज हैं नहीं पता। द इजिप्टियन मम्मी प्रोजेक्ट विच बिगन एन इन्वेंट्री इन लेट 2003, द इजिप्टियन मम्मी प्रोजेक्ट मतलब मम्मीज के ऊपर रिसर्च करना जो 2003 में स्टार्ट हुआ, हैज़ रिकॉर्डेड ऑलमोस्ट 600 सो फार, 600 के लगभग जो है रिकॉर्ड तैयार हैं, एंड इज स्टिल काउंटिंग, और अभी भी चल रही है ये सागा कंटिन्यूज, अभी भी मम्मीज पे रिसर्च जारी है। द नेक्स्ट फेज स्कैनिंग द मम्मीज विद पोर्टेबल सिटी मशीन डोनेटेड बाय नेशनल जियोग्राफिक सोसाइटी एंड साइमंस इट्स मैन्युफैक्चरर। अब दूसरा फेज था, फिर से ऑथर वापस आ रहा है किंग टुट की फैमिली बताने के बाद, फिर से वो सिटी स्कैन पे पहुंचेगा, सिटी स्कैन की बात कर रहा है क्योंकि एक्सरे में तो पता लग गया था, सिटी स्कैन पे हमें देखना क्या है। किंग टुट इज़ वन ऑफ द फर्स्ट मम्मीज टू बी स्कैन, किंग टुट की जो बॉडी मम्मी ऐसी पहली है जिसको स्कैन किया जाएगा। इन डेथ एज इन लाइफ moving regularly ahead of his countrymen, in death as in life, death ke andar isko scan kiya jayega, moving regularly ahead of his countrymen, sabse pehle isko jo hai wo search kiya jayega. A city machine scanned the mummy head to toe, sir se lekar pair tak scan kiya, creating 1700 digital x-ray, 1700 के लगभग एक्सरे किए गए। इमेजेस इन क्रॉस सेक्शन, टुट्स हेड, टुट्स का जो हेड है स्कैंड इन 0.62 मिलीमीटर स्लाइसेस, इतने छोटे छोटे स्लाइसेस में स्कैन किया गया। टू रजिस्टर इट्स इंट्रिकेट स्ट्रक्चर्स, इसका जो इंट्रिकेट स्ट्रक्चर था, डिफिकल्ट स्ट्रक्चर था, कॉम्प्लिकेटेड, उसको रजिस्टर करने के लिए। टेक्स ऑन एयरी डिटेल इन द रिजल्टिंग इमेज, टेक्स ऑन ईयरी डिटेल, ईयरी डिटेल क्या होता है, वेरी स्ट्रेंज एंड कॉम्प्लिकेटेड, बहुत ही अजीब डिटेल इसकी आई। विद टुट्स एंटायर बॉडी सिमिलरली रिकॉर्डेड, इसी तरह पूरी बॉडी उसकी रिकॉर्ड की गई। ए टीम ऑफ स्पेशलिस्ट इन रेडियोलॉजी, फॉरेंसिक एंड एनाटॉमी बिगिन टू प्रोव द सीक्रेट्स, स्पेशलिस्ट बुलाए गए रेडियोलॉजी के, फॉरेंसिक साइंस के एंड एनाटॉमी के, जिन्होंने बिगिन टू प्रोव द सीक्रेट्स, वो सीक्रेट्स की जांच पड़ताल शुरू की। दैट विंग द गॉडेस ऑफ गिल्डेड बरियल श्राइन प्रोटेक्टेड फ्रॉम सो लॉन्ग, दैट विंग गॉडेस ऑफ गिल्डेड बरियल श्राइन, श्राइन ना तो छोटा सा टेम्पल, इसने गिल्डेड गोल्ड मोनूमेंट्स था, गोल्ड टोम थी, उसको प्रोटेक्ट किया काफ़ी लंबे समय तक, उसकी जो है सीक्रेट्स को जानना चाहती थी कि इतने साल हो गए लेकिन अभी भी किंग टुट की जो बॉडी है वो अभी भी सही है, अभी भी प्रोटेक्टेड है, तो सीक्रेट को जानने के लिए काफ़ी स्पेशलिस्ट बुलाए गए। द नाइट ऑफ द स्कैन, अब आ रही है बात कब उसको स्कैन किया गया, स्कैन की रात को, द नाइट ऑफ द स्कैन। वर्कमैन कैरिड टुट फ्रॉम द टूम इन हिज बॉक्स, जो
सिटी स्कैन की जो रात को है, वर्कमैन जितने भी लोग लगाए गए थे वहाँ पर, किंग टूट की बॉडी को लेके आए इन बॉक्स लाइक पॉल बीरर्स, पॉल भी जो पालकी उठाने वाले, दे क्लाइम्ड रैंप, रैंप के ऊपर चढ़े एंड ए फ्लाइट ऑफ स्टेयर्स इनटू द स्वर्लिंग सैंड आउटसाइड। उसकी जो स्टेयर्स थी, फ्लाइट ऑफ स्टेयर्स, सीढ़ियाँ जो घुमावदार थी, घूमते हुए वो लेके आए। देन रोज उन्हें हाइड्रोलिक लिफ्ट इनटू द ट्रेलर, और एक ट्रेलर में जो है उसकी बॉडी को रखा गया, दैट हेल्ड द स्कैनर, जिसके अंदर क्या था, स्कैनर था, बहुत बड़ी गाड़ी। 20 मिनट्स लेटर टू मैन इमर्ज्ड, स्प्रिंटेड फॉर एन ऑफिस नियर बाय एंड रिटर्न्ड विद ए पेयर ऑफ वाइट प्लास्टिक फैंस। 20 मिनट बाद दो मैन बाहर निकले, स्प्रिंटेड भाग कर गए ऑफिस की तरफ, और वहाँ से प्लास्टिक फैंस, दो प्लास्टिक फैन उठा कर लाए। द मिलियन डॉलर स्कैनर हैड क्विट, जो मिलियन डॉलर काफ़ी महंगा जो स्कैनर था उनका, दैट हैड क्विट, वो काम करना बंद कर गया, बिकॉज ऑफ सैंड इन ए कूलर फैन, क्योंकि जो कूलर फैन के अंदर रेत थी उससे जो वो काम करना बंद किया। कर्स ऑफ द फराओ, इसे क्या माना जाए, फराओ का अभिशाप। जॉक्ड गार्ड नर्वसली, एक वहाँ गार्ड खड़ा था, उसने ये बात की, कर्स ऑफ है फराओ, ये फराओ के लिए अभिशाप है, रिसर्च नहीं हो पाई, सक्सेसफुल नहीं हो पाया। इवेंचुअली, लेकिन क्या हुआ, लकीली द सब्स्टिट्यूट फैंस, जो सब्स्टिट्यूट फैंस लेकर गए थे प्लास्टिक वाले फैन, वर्कड वेल, वो काम आ गए, इनफ टू फिनिश द प्रोसीजर, मतलब जितने उनको चाहिए थी हवा फैन वो काम आ गए, वो जो स्कैनिंग थी वो कंप्लीट हो गई। आफ्टर चेकिंग दैट नो डाटा हैड बीन लॉस्ट, द टेक्नीशियंस टर्न्ड टू ओवर टू द वर्कमैन हु कैरिड हिम बैक टू हिज टूम। जो देखा कि नो डाटा हैड बीन लॉस्ट, तो उन्होंने किंग टूट की जो बॉडी को वापस भेज दिया टूम में। लेस देन 3 आवर्स आफ्टर ही वॉज रिमूव्ड फ्रॉम हिज कफन, लेस देन 3 आवर्स, 3 घंटों से भी कम के बाद, ही वॉज रिमूव्ड फ्रॉम हिज कफन, उसकी बॉडी को जो है कफन से रिमूव किया गया। द फराओ अगेन रेस्टेड इन पीस, वो फराओ जो है फिर से शांति से आराम कर रहा है। वेयर द फनरी प्रिस्ट हैड लेट टू हिम सो लॉन्ग एगो, जहाँ पर फनरी प्रिस्ट, जो अंतिम संस्कार के टाइम जो पुजारी होते हैं, पंडित होते हैं, हैड लेड हिम सो लॉन्ग एगो, जिन्होंने उसे दफनाया था, आज फिर उसे फिर से उसको वहाँ पर दफना दिया गया। बैक इन द ट्रेलर ए टेक्नीशियन पुल्ड अप एस्टॉनिशिंग इमेजेस ऑफ टूट ऑन ए कंप्यूटर स्क्रीन। ट्रेलर में जब गए तो उसमें एक टेक्नीशियन था, ही पुल्ड अप एस्टॉनिशिंग, हैरान कर देने वाली इमेजेस टूट की उस कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखाई। ए ग्रे हेड टुक शेप फ्रॉम ए स्कैटरिंग ऑफ पिक्सल्स, ग्रे कलर का हेड, भूरे कलर का जो ग्रे हेड था, टुक शेप फ्रॉम ए स्कैटरिंग ऑफ पिक्सल्स, पिक्सल जो है एक शेप बनी। द टेक्नीशियन स्पन एंड टिल्टेड इट इन वेरी एवरी डायरेक्शन, जैसे 3D इमेज होती है उसको किसी भी डायरेक्शन में घुमा सकते हैं, तो स्पन टिल्टेड, छोटा बड़ा किया, घुमाया उसको। नेक वर्टेब्रे अपीयर्ड एज क्लियरली एज इन एन एनाटॉमी क्लास, उसकी जो है नेक है और वर्टेब्रे, वर्टेब्रे क्या होती है, बैकबोन, रीढ़ की हड्डी, दैट अपीयर्ड एज क्लियरली एज इन एन एनाटॉमी क्लास, उतनी क्लियर नजर आई थी जैसे कि साइंस की क्लास में नजर आती है। अदर इमेजेस रिवील्ड ए हैंड, और इमेजेस भी थी उसमें, क्या हुआ, हैंड दिखा, सेवरल व्यूज ऑफ रिब केज एंड ट्रांजेक्शन ऑफ द स्कल, उसकी खोपड़ी भी नजर आई किंग टूट की। बट फॉर नाउ द प्रेशर वॉज ऑफ, सिटिंग बैक इन हिज चेयर जाही हवा स्माइल्ड, विजिबली रिलीव्ड दैट नथिंग हैड गॉन सीरियसली रॉन्ग। तो मतलब जो सिटी स्कैन था वो किसने किया, जाही हवास ने, आर्कियोलॉजिस्ट।
जाही हवास। विजिबली रिलीव्ड दैट नथिंग हैड बीन सीरियस गॉन सीरियसली रॉन्ग, उसने ये बात साबित कर दी कि ऐसा सीरियस कुछ भी नहीं हुआ किंग टूट के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आई डिडेंट स्लीप लास्ट नाइट, मैं सारी रात कल सोया नहीं, नॉट फॉर ए सेकेंड, एंड ही सेड आई वॉज सो वरीड, मैं बहुत चिंता में था, बट नाउ आई थिंक आई विल गो एंड स्लीप, लेकिन अब मैं सोचता हूँ कि अब मैं सो जाऊँगा आराम से। मॉरल इन किंग टूट स्टोम शोइंग किंग टूट विद ओसिरिस द गॉड ऑफ आफ्टर लाइफ। ये मॉरल जो किंग टूट्स की जो टोम्ब है उसके ऊपर जो है किंग टूट है वो किसके साथ खड़ा है, ओसिरिस के साथ। ओसिरिस कौन है, द गॉड ऑफ आफ्टर लाइफ, मरने के बाद जो गॉड है, ये आप देख सकते हैं किंग टूट है किसके साथ खड़ा है, गॉड ऑफ ओसिरिस के साथ। द लास्ट पैरा, बाय द टाइम वी लेफ्ट द ट्रेलर डिसेंडिंग मेटल स्टेयर्स टू द सैंडी ग्राउंड द विंड हैड स्टॉप्ड। कहते कि जिस समय हमने ट्रेलर को छोड़ दिया जहाँ पर स्कैनर था, सिटी स्कैनर था, बाय द टाइम वी लेफ्ट द ट्रेलर डिसेंडिंग मेटल स्टेयर्स टू द सैंडी ग्राउंड, जो मेटल स्टेयर्स थे, मेटल स्टेयर क्या होता है, जो गाड़ी के ऊपर स्टेयर्स लगे हुए थे, वहाँ से जब बॉडी सैंडी ग्राउंड रेत वाले रेतीले ग्राउंड की तरफ आ रहे थे, द विंड हैड स्टॉप्ड, हवा जो है वो रुक गई थी। चैप्टर के बिगनिंग में आया था कि जब उसकी बॉडी को निकाला गया था तो बहुत डस्ट थी, बादल थे, हवा तेज चल रही थी, लेकिन जब उसकी बॉडी को वापस ले जाया गया तो हवा जो है वो बिल्कुल शांत थी। द विंटर एयर ले कोल्ड एंड स्टिल लाइक डेथ इटसेल्फ, विंटर एयर जो इतनी ठंडी थी जस्ट लाइक डेथ इटसेल्फ, इन दिस वैली ऑफ द डिपार्टेड, इस वैली ऑफ डिपार्टेड, डिपार्टेड मतलब जो जा चुका था छोड़ के, कौन था, किंग टूट। जस्ट अबव द एंट्रेंस टू टूट टूम्ब स्टूड ओरियन, कहते वहाँ क्या है कि जो जहाँ टूट की टूम्ब थी उसके ऊपर कौन है, ओरियन है। ओरियन क्या होता है, द कॉन्स्टिलेशन दैट द एंशियंट इजिप्टियंस न्यू एज द सोल ऑफ ओसिरिस। कॉन्स्टिलेशन मीन्स ए ग्रुप ऑफ स्टार्स, तारों का एक समूह था उस समय आसमान के अंदर जहाँ पर किंग टूट की टोम थी उसके ऊपर क्या नज़र आ रहा था, स्टूड ओरियन, ओरियन था। ओरियन क्या होता है, द कॉन्स्टिलेशन दैट द एंशियंट इजिप्ट न्यू एज द सोल ऑफ ओसिरिस। जो एंशियंट इजिप्ट ये मानते थे कि जो ओरियन है वो क्या है, सोल ऑफ ओसिरिस है, वो ओसिरिस की आत्मा है, सोल है। अब ओसिरिस कौन है, आई टोल्ड यू ऑलरेडी, द गॉड ऑफ द आफ्टर लाइफ वॉचिंग ओवर द बॉय किंग। मतलब जब इसकी बॉडी को दफनाया गया, ओरियन था टूम के ऊपर, और ओरियन क्या है, सोल ऑफ द ओसिरिस है, और ओसिरिस कौन है, द गॉड ऑफ द आफ्टर लाइफ। मतलब गॉड ऑफ द आफ्टर लाइफ अगेन जो है, जब उसकी बॉडी को दफनाया गया फिर से वो वहाँ पर गॉड खड़े थे वॉचिंग ओवर द बॉय किंग। तो बॉय किंग कौन है, टूट, टूट की बॉडी को फिर से देख रहे थे, मतलब जब पहले दफनाया होगा तब भी थे, उसकी मॉरल में हमें दिख रहा है, अब दोबारा फिर इसको जब बॉडी को रखा गया तब भी वो गॉड ओसिरिस वहाँ पर थे। सो डियर स्टूडेंट, दिस वॉज द स्टोरी एट द डिस्कवरी ऑफ किंग टूट, द सागा कॉन्टिन्यूज। और ये स्टोरी ली कहाँ से गई है, नेशनल जियोग्राफिक वॉल्यूम 207 नंबर 6 से, ये यहाँ से ये स्टोरी ली गई है। आई होप यू वेल अंडरस्टूड द स्टोरी ऑफ द किंग टूट। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।